हाय फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताऊंगा अगर आपके फ़ोन में यूट्यूब वीडियोस पर आवाज़ नहीं आ रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे ठीक करेंगे। आज की इस वीडियो में हम जानेंगे। तो हमारी किसी भी यूट्यूब वीडियो पर आवाज़ नहीं आ रही है, आपके फ़ोन में कुछ ऐसा हो सकता है आपके फ़ोन में यूट्यूब वीडियोज़ पर आवाज़ ना आ रही हो। तो इस प्रॉब्लम को ठीक करने के लिए मैं आपको 2 से 3 स्टेप बताने वाला हूँ। कोई ना कोई प्रॉब्लम आपके फ़ोन में ज़रूर होगी। तो सबसे पहले दोस्तों क्या होता है, सबसे पहले आपको अपने फ़ोन को एक बार रीस्टार्ट कर लेना है, स्विच ऑफ करके ऑन कर लेना है। कई बार दोस्तों ये प्रॉब्लम सोल्व हो जाती है, यूट्यूब से आवाज़ आने लग जाती है, लेकिन इसके बाद सही नहीं होती है। तो सबसे पहले दोस्तों मैं आपको बता देता हूँ, जब भी जहाँ पे भी आप यूट्यूब वीडियोस देख रहे हैं, कई बार होता है हम क्रोम पर देखते हैं, कई बार होता है ऐप पर देखते हैं। क्रोम पर देख रहे हैं तो यहाँ कोने पे 3 डॉट है, इस पर क्लिक करेंगे। सबसे पहले मैं दिखा देता हूँ, इसमें बिल्कुल भी आवाज़ नहीं आ रही है। आवाज़ देखो बिल्कुल भी नहीं आ रही है। आपको यहाँ 3 डॉट पर क्लिक करना है आवाज़ लाने के लिए। 3 डॉट पर क्लिक करेंगे। 3 डॉट पर जैसे आप क्लिक करते हैं तो आपके सामने इस तरह पेज आएगा। यहाँ पे आप सेटिंग पर क्लिक कीजिएगा। सेटिंग पर क्लिक करके स्क्रॉल करके आपको नीचे आना है। नीचे आपको साइड सेटिंग का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको साइड सेटिंग पर क्लिक कर देना है। साइड सेटिंग पर क्लिक करके आपको स्क्रॉल करके नीचे आना है। नीचे की तरफ आपको ऑप्शन मिल जाएगा साउंड्स का, मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ आपको साउंड्स का ऑप्शन मिल जाएगा, आपको साउंड्स वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है। यहाँ पे एक बटन मिलेगा आपके फ़ोन में ऑफ होगा, इसे आपको ऑन कर देना है। इसके बाद दोस्तों आपके यूट्यूब जो वीडियोस देखते हैं, क्रोम पर अगर देखते हैं तो आवाज़ आने लग जाएगी। देख सकते हैं यहाँ पे आवाज़ आ चुकी है। अरे इसके बाप बाद रे आती है पापा, पगला यूट्यूब गई हो ऐप में क्या आवाज़ आप? नहीं डोली आ को रही तो इसके कैसे अंदर। आप ठीक करेंगे। यूट्यूब ऐप को आप ओपन कीजिएगा। सबसे पहले ओपन करने के बाद यहाँ पर अगर हम कोई भी वीडियो चला देते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ कैसे हमें ठीक करना है। हम कोई भी वीडियो चला देते हैं, चलाने के बाद हमें आवाज़ फुल करनी है। फुल करने पे भी हमारे फ़ोन में आवाज़ नहीं आ रही है तो यहाँ पे आपको साइड में ब्लू कलर का आइकन होगा, इस पर क्लिक करना है। इसके बाद देखिएगा यूट्यूब वाला आइकन पे आवाज़ हमें फुल कर देनी है, हमारे फ़ोन में आवाज़ आ जाएगी। तो ये प्रॉब्लम बहुत से फ़ोनों में हो जाती है। कई बार हमारे फ़ोन की सेटिंग से प्रॉब्लम हो जाती है। तो उस सेटिंग को हम कैसे ठीक करेंगे ताकि एक ही बार में आवाज़ आ जाए। वॉल्यूम की दबाने पर हमें सेटिंग पर जाना है। फ़ोन की सेटिंग में जाने का साउंड एंड वाइब्रेशन का ऑप्शन होगा, यहाँ पे हमें क्लिक करना है। साउंड एंड वाइब्रेशन पर क्लिक करेंगे। इसके बाद स्क्रॉल करके नीचे आना है, एडिशनल सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, एडिशनल सेटिंग पर क्लिक कर देना है। एडिशनल सेटिंग पर जैसे हम क्लिक करते हैं तो हमें एक नया पेज ओपन हो जाएगा, वहीं से हमें सेटिंग करनी है। तो मैं एडिशनल सेटिंग पर क्लिक कर देता हूँ। तो यहाँ पे देख सकते हैं एडजस्ट मीडिया साउंड इन मल्टीपल ऐप्स, आपके सामने ये बटन शो होएगा। आपको इस बटन को ऑफ कर देना है, बस इतना बटन ऑफ करेंगे। इसके बाद यूट्यूब ऐप में ये प्रॉब्लम नहीं आएगी। आप आवाज़ बढ़ाएंगे घटाएंगे आसानी से बढ़ घट जाएगी। और अगर इन दोनों सेटिंग जो भी मैंने अभी तक सेटिंग बताई, इनके बाद भी आपकी ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होती यूट्यूब ऐप की, तो आपको क्या करना है, अपनी यूट्यूब ऐप को एक बार अनइंस्टॉल करके इंस्टॉल कर लेना है। या फिर आप चाहते हो इस ऐप इन्फो पर जाके, यूट्यूब ऐप इन्फो पर जाके यूट्यूब ऐप का डाटा क्लियर कर दीजिए। क्लियर डाटा पर क्लिक करके डाटा क्लियर कर दीजिए, आपकी प्रॉब्लम सोल्व हो जाएगी।